हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। अदरक का प्रयोग विभिन्न रोगों के इलाज में। हृदय शक्तिवर्धक। हृदय दुर्बल हो, धड़कन कम हो, दिल बैठता सा लगे तो सौंठ का गर्म काढ़ा नमक मिलाकर एक प्याला प्रतिदिन पीने से लाभ होता है। हृदय रोगों में एक गिलास पानी में 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर पीना काफ़ी लाभदायक है। दस्त होने पर अदरक का रस 2 चम्मच गर्म करके नाभि के आसपास लगाएं। रस में रुई भिगोकर नाभि पर रख दें, दस्त बंद हो जाएंगे। इसके साथ ही आधा कप उबलते हुए पानी में 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर गर्म गर्म ही हर घंटे से पिएं। पानी की तरह हो रहे पतले दस्त बंद हो जाएंगे। इसमें चीनी या मीठा न मिलाएं। ये दोनों प्रयोग एक साथ करने से दस्तों में शीघ्र लाभ होगा। आंव या पेट के रोग। आंव अर्थात कच्चा या अनपका अन्न, जब यह लंबे समय से पेट में रहता है तो अनेक रोग उत्पन्न होते हैं। पाचन संस्थान बिगड़ जाता है, पेट के अनेक रोग पैदा हो जाते हैं। कमर दर्द, संधिवात, अपच, नींद न आना, सिर दर्द आंव के कारण होते हैं। ये सब रोग नित्य 2 चम्मच अदरक का रस प्रातः भूखे पेट पीते रहने से ठीक हो जाता है। भूख। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके उन पर नमक लगाकर खाने से 15 मिनट पहले सर्वप्रथम इन्हें खाएं। स्वाद बढ़ाने के लिए चाहें तो नींबू का रस भी इन पर डाल सकते हैं। इन्हें खाने से भूख खुलकर लगेगी। डकार। 1 चम्मच अदरक का रस, चौथाई चम्मच काला नमक, आधा कप गर्म पानी मिलाकर सुबह शाम पीने से खट्टी डकारें आना बंद हो जाएंगी। खांसी होने पर अदरक का रस 30 ग्राम, शहद 30 ग्राम मिलाकर नित्य 3 बार 10 दिन तक पिएं। दमा खांसी के लिए उपयोगी है। गला बैठ जाए, जुकाम हो जाए तो ये योग लाभदायक है। इसमें खटाई दही का प्रयोग न करें। दमा में अदरक को घी में तलकर भी ले सकते हैं। 12 ग्राम अदरक के टुकड़े करके 1 पाव पानी, दूध, शक्कर मिलाकर चाय की तरह उबाल कर पीने से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। घी में गुड़ डालकर गर्म करें, दोनों मिलाकर एक होने पर 12 ग्राम पिसी हुई सौंठ डालें। यह एक खुराक है। प्रातः भूखे पेट नित्य सेवन से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। अदरक कफ को कम करती है। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।